दोस्तों, आज प्रगति के नाम पर लोगों ने जंगलों को काटकर धरती को वृक्ष विहीन कर दिया है। ताल तलैया, पोखर पोखरी को पाटकर खेती करने लगे हैं या घर बनाकर कब्जा कर लिए हैं। इसके कारण हमें तरह तरह की प्राकृतिक आपदाओं का सामना करना पड़ता है। जब लोगों का मन अशांत होता है, कोई उपाय नहीं सोचता है, ऐसे लोगों को मैंने प्रकृति फांस नामक अपनी कविता में प्रकृति के सानिध्य में जाने की सलाह दिया है। कविता को सुने तो उसमें छिपे हुए संदेश को समझें। वीडियो को लाइक करके हमारा उत्साह वर्धन करें तथा चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के बारे में आपको सूचना मिलती रहे। सुने। मन जब अशांत रहे, चंचल चित्त घबराता हो, दिल अत्यंत बेचैन रहे, कहीं चैन न आता हो, बीती बात सोच कभी मन व्यथा से भर जाए, कल्पित काल कष्ट हृदय विचलित कर जाए, अर की दुष्ट चाल सोच दिल दहल जाता हो, स्वजन दगाबाजी से हृदय घृणा से भर जाता हो, दुख की घड़ी याद कर हृदय जब नासाज हो, चालबाज की चाल से मन में भरा विषाद हो, उबाऊ गर्मी उबस से मन यदि ऊब गया हो, किसी गहन सोच में चंचल दिल डूब गया हो, अनायास की बात से मन अगर घबराता हो, हृदय अति बेचैन हो, कहीं चैन ना आता हो, चुपके से घर छोड़कर सृष्टि सौंदर्य में खो जाएं, सारी चिंता फिक्र छोड़कर प्रकृति के ही हो जाएं, भौरे का गुनगुनाना, मधुमक्खी का मधुर संगीत सारी चिंता हर लेते हैं, छोटी पंछी के सुहाने गीत, तन मन की बेचैनी मानव खुद खरीद लाता है, आभासी विकास हेतु झंझट में फंसते जाता है, प्रगति पीछे भाग मानव खुद ही परेशान हुआ, प्रकृति से नाता छूटा, तन रोगी मन हैरान हुआ, यंत्र ने मानव जीवन को एक नवीन मोड़ दिया, प्रगति फांस फंसाकर प्रकृति से नाता तोड़ दिया, मन शांति प्राप्ति हेतु सारा जग लंपट छोड़ो, सारा दिखावा छोड़ सिर्फ सृष्टि से नाता जोड़ो, बरसात के दिन बीते हो, अंबर जलद मुक्त हो, शीतल समीर चलती हो, गुलाबी शरद युक्त हो, प्राची की प्राचीर सुर्ख हो, रवि ने ली अंगड़ाई हो, रज रहित नीलांबर में सुर्ख अरुणिमा छाई हो, पंछी समूह का नभ में प्रारंभ आना जाना हो, भोज्य खोजने निकले जहां भाग्य का दाना हो, सीखो इन परिंदों से ये कितना सुंदर गाते हैं, मधुमक्खी भौरे कितना मधुर संगीत सुनाते हैं, ब्रह्म मुहूर्त में उठो, शीतल पवन टहलते जाओ, प्रातः सृष्टि दृश्य का शुद्ध हृदय आनंद उठाओ, नरम बिछौना छोड़ो जो नौकर लगा कर देता है, नकली ठंडी छोड़ दो जो यंत्र बना कर देता है, गृह त्याग बाहर आओ, सृष्टि का आनंद उठाओ, हर्षित मन जीना सीखो, सारी चिंता दूर भगाओ, प्रातः पवन आनंद उठाते धीरे धीरे बढ़ते जाओ, मधुर पंछी गीत सुनते शांति पाठ पढ़ते जाओ, चलते चलते जब भी एकांत जगह मिल जाए, हरी घास देखकर जब दिल हर्ष से खिल जाए, लेटकर तृण बिछोने पर गगन दृश्य में खो जाएं, प्रकृति का आनंद उठाते बस उसी का हो जाए। नेत्र व्योम में टिकाकर चितवन को एकाग्र करें, सारी चिंता भूलकर सिर्फ प्रकृति का ध्यान करें, नीले नभ में उड़ते बगुले कितने सुंदर दिखते हैं, निर्मल जल से श्वेत पद मानो इबारत लिखते हैं, प्रातः नभ में रवि रश्मि की सुंदर आभा आती है, रश्मि आभ से नभ की कांति ही खिल जाती है, भानु रश्मि ने गगन की कीर्ति को चमकाया है, दागहीन अंबर नीलाभ में चार चांद लगाया है, गगन विचरते विहंग दल कितने सुंदर दिखते हैं, शांति सौंदर्य की मानो वे नई कहानी लिखते हैं, क्षण प्रतिक्षण घन का रंग रूप बदलते ही रहता है,
बादलों का दिव्य रूप बस देखते ही बनता है। नील नभ की निर्मलता में पूरी तरह खो जाएं, गगन जलद की दौड़ में पूर्ण तल्लीन हो जाएं। चित्त यदि एकाग्र है तो हर्ष गगन से झड़ता है, समय कितना बीत गया मालूम नहीं पड़ता है। सृष्टि सुरम्य दृश्य देख चिंता फिक्र सब जाएगी, मन प्रसन्न हो झूमेगा, तन नई ताजगी आएगी। स्वतः मन मंथन करो, मिथ्या आनंद को छोड़ो, सृष्टि बीच जाकर पुनः प्रकृति से नाता जोड़ो। धन्यवाद।